जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। जी, मौसम की तब्दीली की वजह से, सफाई ना करने की वजह से, गंदगी की वजह से, खुराक में सफाई ना रखने की वजह से, बर्तन साफ़ ना रखने की वजह से, बाकी भी वजूहात हैं जिसकी वजह से जो है ना बीमारी लग जाती है। तो जी, ये आज मैं जो आपको मेडिसिन बताऊँगा, ये आपने अपने घर में अपने पास लाज़मी रखना है। इतना महँगा भी नहीं है, सस्ता नुस्ख़ा है ये। और ये तमाम बीमारियों का जो है ना इलाज है इसमें। गला ख़राब हो, बुखार हो, एंटीबायोटिक है ये। ये जी मेरे 6 चूज़े निकले थे तो माशाल्लाह 6 के 6 ठीक हैं। देखिए, अगर आप रखते हैं बर्ड तो थोड़ी-सी केयर करनी पड़ती है। इनको साथ मल्टीविटामिन पानी में मिक्स करके पिलाया करें ताकि ये ग्रोथ ठीक करें और इनकी टाँगें मज़बूत रहें, ठीक है? कैल्शियम वगैरह पूरी हो इनकी। और ये गर्मियों का सीज़न चल रहा है, जैसे कि आपको पता है फुल ज़ोर है इस टाइम गर्मी का, तो ये खुडों में केज में आपने रोशनदान टाइप मैंने ये होल किए हैं, जाली लगाई है, बिल्ली ना आए। इस वजह से ये कि हवा बहुत आती है यहाँ से, ताज़ा हवा आती है, टेम्परेचर ठीक है। और 3-4 दिन बाद आपने सफाई लाज़मी करनी है। सफाई करने के बाद आपने टाइगर पाउडर जो है वो दीवारों पे छिड़कना है, जिसकी वजह से ये जो कीड़े-मकोड़े होते हैं, ये नहीं आते और बीमारी भी नहीं लगती फिर। और ये आपने जो है ना हवा का लाज़मी गर्मियों में ख़्याल रखना है। ये जी मेरे माशाल्लाह फिट हैं चूज़े। और आपने बीट का भी ख़्याल रखना होता है, ये जब चूज़े करते हैं ना ये बड़े। तो ये जी पाउडर मैं लेकर आया हूँ टैलोफर्सन। ये ₹130 का मिलता है टाइलोफर्सन। ये एंटीबायोटिक है और इसमें तमाम बीमारियों का इलाज है। ठीक है जी। अगर आपका बीमारी में मुब्तला है, ठीक है जी, आपका परिंदा बीमारी में मुब्तला है तो आपने उसको 3 दिन ये लगातार देना, सुबह-शाम पानी में मिक्स करके। वो आप तादाद देख लें कितने बीमार हैं। तो उसके बाद फिर 4 दिन का आपने गैप करना है, वक़्फ़ा करना है, उसके बाद आपने फिर वैक्सीन करनी है। पहले आपने ये पिलाना है 3 दिन, उसके बाद 4 दिन आपने वक़्फ़ा करके फिर वैक्सीन करनी है। बीमारी में आपका अगर है मुब्तला तो आपने सुबह-शाम ये पानी में मिक्स करके पाउडर, ऊपर लिखा हुआ है, अगर 1 या 2 जितने भी उस हिसाब से आपने पिला देना है। इसका बहुत फ़ायदा है। मेरे तो बीमार ना भी हों तो फिर भी मैं 25 दिन बाद, 20 दिन बाद ये पिला देता हूँ, क्योंकि एडवांस में जो मैं अपना ट्रीटमेंट कर देता हूँ कि जो है ना फिट रहें, ठीक रहें चूज़े। तो ये बहुत अच्छा है। ये आप जो मेडिकल स्टोर है परिंदों का, जानवरों का, वहाँ से जाके ये ले सकते हैं टैलोफर्सन। अगर आपके पास ज़्यादा हैं बर्ड तो फिर आप जार की शक्ल में ले सकते हैं, वो फिर महँगा मिलेगा, बड़ा होगा। अपनी तादाद से अंदाज़ा लगा के आप ले सकते हैं। मेरे पास तो फिर चूज़े कम थे तो इस वजह से मैंने ये पैकेट लेता हूँ मैं। तो ये देख सकते हैं माशाल्लाह ठीक हैं, बिल्कुल फिट हैं। हवा आ रही है ताज़ी इनको, जिसकी वजह से ये टेम्परेचर भी कंट्रोल में रहता है। अभी तो जून जुलाई है, फुल गर्मी है। तो अभी भी ये जो मैंने पानी डाला हुआ है, इस पानी में मैंने सेमोस्ट्रेस मल्टीविटामिन पाउडर है वो मिक्स करके मैं इनको पिलाता हूँ। पानी 3 टाइम गर्मियों में तब्दील किया करें, ठीक है जी, फ्रेश पानी। और मैं इनको 2 टाइम खुराक खिलाता हूँ। खुराक में जी मैं अभी तो ये दे रहा हूँ, ये गंदम का दलिया भिगो कर रख देता हूँ, साथ में ये रोटी होती है। फिर इनका पानी निचोड़ कर ये फिर मैं थोड़ी-सी खुश्क करके इनको खिला देता हूँ 2 टाइम। पानी 3 टाइम चेंज करता हूँ मैं, और पानी में कोई ना कोई चीज़ मैं मिला के देता हूँ। मल्टीविटामिन हो गए। और ये फिर मैं आपको कह रहा हूँ, ये बीटों का ख़्याल रखें। ये देखें, ये बिल्कुल उन्होंने सख्त की है बीट, यानी कि ये भी ठीक है, इनका हाज़मा भी, और कोई मसला भी नहीं है। थोड़ी-सी अगर पतली तो कोई मसला नहीं है, ज़्यादा पतली ना हो, बिल्कुल जिसे हम कहते हैं पानी नुमा, वो ना हो। उसमें ये है कि फिर वायरस आ गया मुर्गी में या बच्चों में, ठीक है? ये ख़्याल रखा करें आप। ये बीटों का भी थोड़ा-सा ख़्याल रखें, यहाँ से भी पता चलता है कि क्या कंडीशन है चूज़े की या मुर्गी या मुर्गे की। तो चैनल मेरे को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे, और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ठीक है जी।